इमाम अहमद रजा वाले सभी दौड़े उसी जानिब। इमाम अहमद रजा वाले सभी दौड़े उसी जानिब। इमाम अहमद रजा वाले सभी दौड़े उसी जानिब। जिस जानिब चली तेरी, जिस जानिब चली तेरी सवारी अशरफुल उलमा। नारे तकबीर। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आए तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आए तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। हुई है दूर दिल की हाँ, हुई है दूर दिल की हाँ, हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। उर्से अशरफुल उलमा फैजान हुजूर अशरफुल उलमा हजरत वासिफ रजा वासिफ कलकत्तवी। अशरफुल उलमा दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। ये भी शेर पहुंचाता हूँ ज्यादा मैं घूम कर कहता सुभान अल्लाह। अशरफुल उलमा तुम्हारे मैं कदे से गए मुझे एक जाम मिल जाए। तुम्हारे मैं कदे से गए मुझे एक जाम मिल जाए। तुम्हारे मैं कदे से गए मुझे एक जाम मिल जाए। तुम्हारे मैं कदे से करे मुझे एक जाम मिल जाए। नहीं उतरेगी महशर तक, नहीं उतरेगी महशर तक, नहीं उतरेगी महशर तक, नहीं उतरेगी महशर तक हमारी अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मसलके आला हजरत आमद हुजूर सदरुल अफाजिल हजरत अल्लामा मुफ्ती अशरफ रजा बरकाती। नारे तकबीर। तुम्हारे में कदे से गए मुझे एक जाम मिल जाए। तुम्हारे में कदे से गए मुझे एक जाम मिल जाए। नहीं उतरेगी महशर तक, नहीं उतरेगी महशर तक हमारी अशरफुल उलमा। नहीं उतरेगी महशर तक हमारी अशरफुल उलमा। हुई है दो दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। एक अच्छा शेर आपके समात के हवाले करता हूँ। लादा फरमाए झूम कर कहते हैं सुभान अल्लाह और मुस्कुरा कर कहिए या रसूल अल्लाह। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। इमाम अहमद रजा वाले, इमाम अहमद रजा वाले सभी दौड़े उसे जानिब।
इमाम अहमद रजा वाले सभी दौड़े उसी जानिब। इमाम अहमद रजा वाले, इमाम अहमद रजा वाले सभी दौड़े उसी जानिब। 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 जिस जानिब चली तेरी, जिस जानिब चली तेरी सवारी अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से अशरफुल उलमा, फैज़ाने हुजूर अशरफुल उलमा। अशरफुल उलमा लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, तुम्हारी अशरफुल उलमा हुई है दूर दिल की बेकरारी। अशरफुल उलमा। और एक खूबसूरत शेर मुलाजा करें, झूम कर कह दे सुभान अल्लाह। हुई है दूर दिल की बेकरारी। अशरफुल उलमा हमें भी मुफ्ती आदम का सदका दीजिए हज़रात। हमें भी मुफ्ती आदम का सदका दीजिए हज़रात। हमें भी मुफ्ती आदम का सदका दीजिए हज़रात। कि हम भी आए हैं बनकर, हम भी आए हैं बनकर, हम भी आए हैं बनकर भिखारी अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उर्से हुजूर अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे कि हम भी आए हैं बनकर भिखारी अशरफुल उलमा। कि हम भी आए हैं बनकर भिखारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई, तुम्हारी अशरफुल उलमा हुई है दूर दिल की बेकरारी। अशरफुल उलमा। और सज्जादा नशीद साहब के वाले से एक शेर पहुंचाता हूं, मुलाजा कर, झूम कर कह दे सुभान अल्लाह। अरे मोहब्बत से कहे ना यार, पूरा मजमा लहक कर कह दे सुभान अल्लाह। हुए है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। बदस्ते सदरे आलम हर तरफ सारे इलाके में। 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 अभी आपका फैजान, अभी आपका फैजान, अभी आपका फैजान जारी अशरफुल उलमा। अभी नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उसने अशरफुल उलमा, उसने अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। बदस्ते सदरे आलम हर तरफ सारे इलाके में। बदस्ते सदरे आलम हर तरफ सारे इलाके में।
है अभी आपका फैजान, है अभी आपका फैजान जारी अशरफुल उलमा, है अभी आपका फैजान जारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा, हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। और हुजूर अशरफुल उलमा ने बेशुमार किताबें तहरीर की थी। इस हवाले से हुजूर साहिब सज्जादा की कदमों का बोसा लेता हुआ एक शेर में आपके सामने पहुंचाता हूं। लादा फरमाए, झूम कर कह दे सुभान अल्लाह। अरे मोहब्बत से कह दे या रसूल अल्लाह। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। सुने मुखालिफ गिनते गिनते, मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। किताबें लिख दी तुमने, हाँ किताबें लिख दी तुमने, हाँ किताबें लिख दी तुमने, हाँ किताबें लिख दी तुमने, इतनी सारी अशरफुल उलमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने हुजूर अशरफुल उलमा, उर्से अशरफुल उलमा, फैज़ाने हुजूर अशरफुल उलमा, फैज़ाने हुजूर सरकारे सुरकाही। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने सरकारे सुरकाही, फैज़ाने हुजूर अशरफुल उलमा, नारे तकबीर। दोबारा पढ़िए इसको, दोबारा पढ़िए। मुखालिफ गिनते गिनते दोबारा पढ़िए। माशाअल्लाह, अदा करे झूम कर कहे सुभान अल्लाह। अरे लहक कर कह दे या रसूल अल्लाह। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ ले। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। मुखालिफ गिनते गिनते थक के अपना सर पकड़ लेगा। किताबें लिख दी तुमने, हाँ किताबें लिख दी तुमने, इतनी सारी अशरफुल उलमा। किताबें लिख दी तुमने। सारे लोग करके इस्तेमाल करें, हाथ उठाए नारे तकबीर। सारे लोग हाथ उठाए नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैज़ाने हुजूर अशरफुल उलमा, उर्से हुजूर अशरफुल उलमा, शायर इस्लाम वासिफ अली वासिफ कलकत्तवी, नारे तकबीर। लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा, हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। वहीं पे मोहतरम हजरते कारी फजल रसूल साहब के हवाले से एक शेर पहुंचा तो इरादा करे झूम कर कह दे सुभान अल्लाह। अरे लहक कर कह दे या रसूल अल्लाह। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। निशानी आपकी फजले रसूले कादरी भी है। मुलाजा करें, निशानी आपकी फजले रसूले कादरी भी है। निशानी आपकी फजले रसूले कादरी भी है। निशानी आपकी फजले रसूले कादरी भी है।
निशानी आपकी बदले रसूले कादरी भी है, निशानी आपकी बदले रसूले कादरी भी है। न क्यों हो इन पे अहले इश्क, न क्यों हो इन पे अहले इश्क, न क्यों हो इन पे अहले इश्क वारी अशरफुल उलमा। वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। है, अशरफुल उलमा, न क्यों हो इन पे अहले इश्क वारी अशरफुल उलमा, न क्यों हो इन पे अहले इश्क वारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई, लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा, हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। और आखिरी शेर पहुंचाता हूँ, लादा करे झूम कर कहें सुभान अल्लाह। अरे पूरा मजमा दोनों हाथों को उठाकर कहते हैं या रसूल अल्लाह। लादा करे नबी के आशिकों के वास्ते तो फूल थे लेके। पहले स्टेज के हवाले से पढ़ता हूँ, उलमाए किराम की दुआओं का सहारा लेता हुआ मुलाजा करें। नबी के आशिकों को, नबी के आशिकों के वास्ते तो फूल थे लेके, नबी के आशिकों के वास्ते तो फूल थे लेके, नबी के आशिकों के वास्ते तो फूल थे लेके, नबी के आशिकों के वास्ते तो फूल थे लेके, नबी के आशिकों के वास्ते तो फूल थे लेके। दुए दी की खातिर थे, दुए दी की खातिर थे, दुए दी की खातिर थे कटारी अशरफुल उलमा। दुए कटारी अशरफुल उलमा, दुए दी की खातिर थे कटारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। मक्तादों के साथ याद कह दे सुभान अल्लाह। अरे कह दे ना यार रसूल अल्लाह। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। किसी उम्मीद पर वासिफ, अरे बोलो दीवानो, इसी उम्मीद पर वासिफ, इसी उम्मीद पर वासिफ हम इनके दर पे आए हैं। इसी उम्मीद पर वासिफ हम इनके दर पे आए हैं। इसी उम्मीद पर वासिफ, इसी उम्मीद पर वासिफ, इसी उम्मीद पर वासिफ हम इनके दर पे आए हैं। इसी उम्मीद पर वासिफ हम इनके दर पे आए हैं। इसी उम्मीद पर वासिफ हम इनके दर पे आए हैं। इसी उम्मीद पर वासिफ हम इनके दर पे आए हैं। करेंगे दूर हर मुश्किल, करेंगे दूर हर मुश्किल, करेंगे दूर हर मुश्किल हमारी अशरफुल उलमा। करेंगे दूर हर मुश्किल हमारी अशरफुल उलमा। करेंगे दूर हर मुश्किल, करेंगे दूर हर मुश्किल हमारी अशरफुल उलमा। करेंगे दूर हर मुश्किल हमारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। लबों पर बात जब आई तुम्हारी अशरफुल उलमा। हुई है दूर दिल की बेकरारी अशरफुल उलमा। माशाअल्लाह। इनके बाद एक बेहतरीन तकरीर हो जाए। अल्लामा अब्दुल करीम साहब किबला। हाँ पढ़े पढ़े पढ़े।
पढ़िए पढ़िए, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, दे पढ़िए। पाक पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला चार मिसरे में आपके समात के हवाले करता हूँ, मुलादा फरमाए। इश्क वफा खुलूस मोहब्बत की बज़्म है, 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 आँखों के चैन कल्ब की राहत की बज़्म है, आँखों के चैन कल्ब की राहत की बज़्म है, इश्क वफा खुलूस। और आखिरी शेर गादा करे झूमकर कहे सुभान अल्लाह। इश्क वफा खुलूस, बैठो बैठो अदब के साथ यहाँ पे सुनियो, बैठो अदब के साथ, बैठो अदब के साथ यहाँ पर सुनियो, बैठो अदब के साथ यहाँ पर सुनियो, क्योंकि ये प्यार आका की सुन्नत की बज़्म है, क्योंकि ये प्यार आका की सुन्नत। इश्क वफा खुलूस, इश्क वफा खुलूस मोहब्बत की बज़्म है, आँखों के चैन कल्ब की, आँखों के चैन कल्ब की राहत की बज़्म है, इश्क वफा खुलूस।